अस्सलाम वालेकुम। पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से होने वाले कल जितने भी इंटरव्यूज़ थे, टाइपिंग टेस्ट थे या किसी किस्म के कोई भी टेस्ट थे, वो सारे के सारे पोस्टपोन्ड हो गए हैं, कैंसिल हो गए हैं। उनकी नई डेट जो है जल्दी जारी की जाएगी। जैसे ही नई डेट आएगी इंशाल्लाह हम शेयर कर देंगे। तो मज़ीद अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हर अपडेट बर वक्त आप तक पहुँच सकें। शुक्रिया।